दोस्तों, कैसे हो? आई होप यू आर फाइन। मैं अजीत सिंह, अपने यूट्यूब चैनल अजीत सिंह चावड़ा वकील जी में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का मेरा जो वीडियो है वो एक बेजुबान जानवर पर आधारित है। बेजुबान जानवर से मेरा मतलब ये है कि आज छोटा सा पप्पी है। तो आज सुबह मेरे 4 बजे की बात है, मेरे जो मेन गेट है उसके बाहर चू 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 की आवाज सुनाई दे रही थी। मैं उठकर बाहर गया तो देखा एक छोटा सा पप्पी है जो मेरे गेट के बाहर खड़ा था। मैंने और आगे बाहर निकल के देखा कि भाई ये छोटा पप्पी है, जिसका मतलब और भी कोई कुत्ता या जानवर कोई और होगा जो इसके साथ हो। लेकिन बाहर निकल के दूर दूर तक देखा तो कोई नहीं था, वो एक अकेला सिंगल पप्पी था। तो मेरे को दिमाग में आया कि पता नहीं ये जो है पप्पी कहाँ से आ गया। फिर मैंने उसको उठाया और एक कोने में बैठा दिया। फिर बाहर घर के अंदर आया, एक आके देखा कि भाई अब इसको बाहर अगर हमने छोड़ दिया तो और जो जानवर है या और कोई कुत्ते वगैरह इसको मार देंगे। तो मैंने आगे क्या किया, आओ मैं आपको वीडियो में दिखाता हूँ। दोस्तों, ये देखो, ये एक स्ट्रीट डॉग है जो मुझे मेरे घर के कोने पे मिला था। कल ये अपनी मम्मी से बिछड़ गया था, तो मैंने देखा है कि ऐसे तो अगर बाहर रहेगा तो कुत्ते और दूसरे जानवर इसको मार देंगे। तो मैंने इसको गार्डन में लाके बैठा दिया है और अब देखो इसको कपड़ा वपड़ा भी डाल दिया है ताकि इसको ठंड न लगे। और अब मैंने क्या किया है, इसको खाने दिया है। देखो खाना खा रहा है, आराम से खाना खा रहा है। आज मौसम भी थोड़ा सा, ये देखो आज मौसम भी थोड़ा सा वैसे है, धुंध जैसा है। इस वजह से मैंने इसको इस कोने में लाके रख दिया है और कपड़ा लगा दिया। अभी देखो आराम से खाना खा रहा है और देखो देखो आराम से खा रहा है। देखो आप देखो कितने अच्छी तरह से खा रहा है। और मैं देखूंगा, कोशिश करूंगा कि भाई इसकी मम्मी अगर मिल जाती है तो मैं इसको वहाँ छोड़ आऊँगा, नहीं अगर मिलती है तो फिर मैं इसको यहीं अपने गार्डन में रखूँगा और रख के इसको सुबह शाम खाना खिलाऊँगा। और हो सकता है इसको जो जो थोड़ा सा पानी वगैरह ये जो जितना हो सके वो कोशिश करूँगा कि ये खाता रहे। कोशिश करूँगा कि इसकी मम्मी मिल जाए तो उसको वहीं छोड़ आएंगे। तो ये बिछड़ा हुआ है अपनी मम्मी से और पता नहीं कौन छोड़ के चला जाए या अपने आप आ गया है, मुझे पता नहीं है। लेकिन मैंने इसको सुबह रोते हुए देखा तो मैंने सोचा कि देखें क्या, बाहर आके देखा तो ये रो रहा था मेरे गेट के बाहर। तो मैंने इसको उठा के गार्डन में रख दिया कोने में कपड़ा लगा के। और अभी आराम से देखो खाना खा रहा है, खाना खा रहा है। ये देखो, ये देखो खाना खा रहा है, हट। और देखो कितना प्यार से खाना खा रहा है, कितना प्यार से खाना खा रहा है। देखो ये दिख रहा है आपको, कितना प्यार से खाना खा रहा है। ये देखो, हाँ ये देखो दिख रहा है आपको। अब लग रहा है जैसे इसको लग रहा है कि हाँ अब मुझे कुछ मिल गया है। ये तो कितना प्यार से खाना खा रहा है। देखिए आप, देखिए देखिए, आपको भी अगर ऐसा कोई स्ट्रीट डॉग या ऐसा कोई जानवर मिल जाए और लगे कि वो अकेला है तो आप उसको प्रोटेक्शन दे, जिससे क्या है उसकी जान बच जाए और लोगों जो आसपास के गली के जो कुत्ते हैं या और जानवर हैं उनसे उसकी रक्षा हो सके। तो दोस्तों, आज मैं इसको, अब देखो ये खाना खा चुका है, इसको मैं पानी ला के दूंगा ताकि ये पानी पी ले। तो दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। मुझे जो दिखा तो मैंने सोचा कि आपको दिखा दूँ। तो